जैसे ही भारत विकास की ओर अपने कदम बढ़ाता है, सो कॉल्ड INDI गठबंधन की नाकामियों के चलते भारत का सर फिर झुक जाता है। झारखंड के दुमका में एक स्पैनिश टूरिस्ट के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया, जिसको लेकर हर जगह भारत पर उंगलियां उठाई जा रही है। लेकिन ये कोई एक मामला तो नहीं, रेप हमेशा से ही भारत में एक बड़ा मुद्दा रहा है। भारत ने हर क्षेत्र में विकास किया, लेकिन रेप नहीं रोक सका। जानते हैं क्यों? क्योंकि 70 सालों तक देश में एक ऐसी सरकार थी जिसने इस मुद्दे पर कभी ध्यान ही नहीं दिया। कैजुअल मान सकता, कांग्रेस इस देश में 70 सालों तक रही, लेकिन उसने कभी कोशिश नहीं की इस मुद्दे को लेकर लोगों के बीच सोच बदलने की। कांग्रेस ने ऐसी कोई कानून नहीं बनाया जिसे सोचकर रेपिस्ट के दिमाग में डर पैदा हो और वो ऐसा अपराध करने से पहले 100 बार सोचे। कांग्रेस को 70 साल लग गए और 2013 में जाकर कहीं रेपिस्ट को लेकर नए सख्त बलात्कार विरोधी कानून बनाए गए। अगर ये काम पहले ही कर दिया गया होता तो क्या इस देश में रेप को नहीं रोका जा सकता था? महिलाओं का सम्मान नहीं। आज भले ही देश की महिलाएं अपने घरों में और घरों से बाहर सुरक्षित है, लेकिन कौन भूल सकता है वो समय जब महिलाओं को शौच जैसी जरूरत के लिए भी खुले में जाना पड़ता था। कांग्रेस को कभी ख्याल नहीं आया कि उनके लिए शौचालय बनाए। इससे न केवल देश में महिलाओं को सुरक्षा मिलती, बल्कि ये भारत में स्वच्छता को भी बड़ा कारण बनता। खैर, कांग्रेस से महिलाओं के सम्मान की उम्मीद भी क्या की जा सकती है, जो खुद महिलाओं को टंच मान और आइटम बोलती है या अपने कार्यकर्ताओं से उन्हें पिटवाती है। कानून व्यवस्था। दुमका वो विधानसभा है जिसका विधायक और कोई नहीं, हेमंत सोरेन का भाई बसंत सोरेन है। जरा सोचिए, उनके अपने विधानसभा में पुलिस कहाँ थी जब राज्य में ऐसी घटना हुई? और इस पर कार्रवाई भी तब शुरू हुई जब महिला ने स्पेन में अपने दोस्तों को खबर दी और उन्होंने सोशल मीडिया में इसकी जानकारी दी। तो एक विधायक होने के नाते क्या वो अपनी विधानसभा में कानून व्यवस्था भी टाइट नहीं कर सकते? आज दुमका की वजह से देश शर्मसार हुआ, लेकिन इसका दोष केवल राज्य की निकम्मी सरकार को ही नहीं बल्कि कांग्रेस को भी मिलना चाहिए, क्योंकि अगर उसने रेप को लेकर पहले ही कड़ा रुख अपनाया होता तो आज लोगों की मानसिकता अलग होती, रेपिस्ट में एक डर होता और महिलाओं को इससे जूझना ना पड़ता।